अंजन पुत्र महाबलदाई अंजन केवल सदा सहाय देवीरा रघुनाथ पठाए कायार सिया बुलाए लंका कोट समुद्र सिखाई आग पवन तुझारी लंका जारी असुर संहारे सिया राम जी के काज सवारे लक्ष्मण मूर्ति पकड़े पकारे मान सजीवन जानो कैसे पताल तू जमकारे हरियावन की भुजा उदारे सोए भुजा असुर दल मारे हमने भुजा संत जन मारे सुर नर मुनि जन आरती उतारे जाते हनुमान उतारे कंचन थार कपूर लौटाई आरत करत अंजना आई जो हनुमान जी की आरती गावे